ये स्थितियां हैं। सरपंच साहब घुटने पर पानी है। ये देखिए पूरी दुकान में पानी भर गया है। पानी बढ़ भी रहा है गिरधारी भैया। अरे ये तो बहुत ज़्यादा पानी है, घुटने से ऊपर हो गया है। ये पूरा जलमग्न है पूरा क्षेत्र। ये पूरे घर डूब गए हैं। ओ भैया मत ले जाओ, ओ भाई मत ले जाओ यार। उसको मना किया मैंने मत ले जा करके, माना नहीं हूँ। आराम से आराम।